स्क्रीन पर देख लिया होगा। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए स्क्रीन पर चलते हैं। अब हम स्क्रीन पर आ चुके हैं। स्क्रीन पर आने के बाद आपने प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद सर्च पर क्लिक करना है। सर्च पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपने टाइप करना है सिम ओनर डेटा। सिम ओनर डेटा, सिम ओनर डेटा। अब सर्च करते हैं। सर्च करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। मेरे मोबाइल में पहले से ऑलरेडी डाउनलोड है। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। नंबर ओनर डेटा पाकिस्तान मेरे मोबाइल में पहले से ऑलरेडी डाउनलोड है। बैग जाने के बाद एक और बात याद रखना, इसके लिए आपको एक VPN की ज़रूरत पड़ेगी। चलिए हम चलते हैं अब फिर प्ले स्टोर पर। यहाँ पर आपने सुपर VPN डाउनलोड करना है। कौन सा VPN? लाइट VPN डाउनलोड करना है। लाइट इसको सर्च करना है। इस तरह का आपके सामने इंटरफेस आएगा। इसको डाउनलोड कर लेना है। मेरे मोबाइल में पहले से ऑलरेडी डाउनलोड है। चलिए बैग चलते हैं। इस सुपर VPN को कनेक्ट करते हैं। सर्च टाइप करते हैं। यार थोड़ा सा नेटवर्क मेरे पास वीक है, नेटवर्क का मसला है। यहाँ पे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। इस ऐड को कट करते हैं। बैक चलते हैं। इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पे हम नंबर इंटर करते हैं। वो नंबर इंटर करना है जिसका हमने डेटा निकालना है। सर्च करना है। सर्च करने के बाद ऐड आ गया, इसको कट कर देना है। कट करने के बाद इसको भी कट कर देना है। ये देखें आपके सामने आ चुका है। इसका नेम, इसका एड्रेस आ चुका है। एक बात का आप लोगों ने खास ख्याल रखना है कि डेटा निकालने से पहले एक सेटिंग है, उसे ऑन करना है। वो भी मैं आपको बताता चलूं। बैग जाना है। बैग जाने के बाद एप्लीकेशन को क्लिक करें। उसके बाद आपने इसको ऑन करना है। ये ऑफ होगी, इसको ऑन करना है। इसको ऑन करेंगे फिर आप इसका डेटा निकाल सकेंगे।